हे एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो ओला की एक और नई वीडियो में आपका स्वागत है। थंबनेल देख के आपको पता चल गया होगा इसके स्क्रीन से जो नॉइस आती है। कमेंट भी आया था कुछ लोगों का, जैसे कि कॉइन फ्लिपिंग की नॉइस बोलो या एक दूसरे से सिक्के टकरा रहे हो, तब ऐसी नॉइस हमारे स्क्रीन से आती है। आप सब ये प्रॉब्लम फेस कर रहे होगे और मैंने अपनी पहली वीडियो में बताया था कि इसका सॉल्यूशन मैंने निकाल दिया। अब मेरे गाड़ी से कोई भी नॉइस नहीं आती है। बट अगर आपके गाड़ी से नॉइस आती है तो यहाँ तो देख लीजिए, अगर आपका ढीला होगा तो आ सकता है, बट वो नॉइस आएगा ही। मेरा पूरा टाइट होने के बाद भी आता रहता था। वो नॉइस ऐसा रहता है कि जैसे कि सिक्के एक दूसरे से टकरा रहे हो, छोटे छोटे लोहे के मेटल्स जो है वो एक दूसरे से टकरा रहे हो, ऐसे टाइप के कुछ नॉइस आता है। तो उसका सॉल्यूशन मैंने शोरूम में जाके करवाया था और उसका वीडियो भी है मेरे पास, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। और साथ ही में वो भी बात करेंगे कि हमारे मोटर से भी नॉइस आता है। आप सभी ये चीज़ फेस कर रहे होंगे। अगर आप 20 और 30 की स्पीड से अगर अपनी गाड़ी को चलाते हैं, उसी बीच में मोटर से नॉइस आता है और कुछ कुछ लोग का 50-60 तक का जाता है। तो वो दोनों नॉइस, स्क्रीन और मोटर का जो नॉइस है, उसको सॉल्व कैसे करें, उन दोनों के बारे में हम बात करेंगे। पूरा परमानेंट सॉल्यूशन, आपको और कोई वीडियो देखने की जरूरत नहीं है। ये वीडियो अगर आप कंप्लीटली देख लेते हो तो आपका स्क्रीन नॉइस भी पूरा खत्म हो जाएगा और आपका मोटर नॉइस भी पूरा खत्म हो जाएगा। तो यहाँ से पहले जो है नट खोलना पड़ेगा, फिर वहाँ इसका पूरा सॉल्यूशन वो मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगा। तब तक के लिए मैं आपको टेस्ट ड्राइव करा के लाता हूँ, मतलब मैं टेस्ट ड्राइव करके आता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि मेरे स्क्रीन से एक भी नॉइस नहीं आ रही है। और बाकी इसके मोटर से जो नॉइस आती है वो मोटर नॉइस नहीं रहता है, वो बेल्ट नॉइस रहता है। तो उसके बारे में भी हम बात करेंगे और ये प्रॉब्लम का आपको पूरा सॉल्यूशन बता के जाएंगे, ताकि आपकी ओला में भी ये नॉइस नहीं आए। तो बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हो। चैनल पर नए हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि आप देख ही रहे हो ओला के ऊपर रोज कुछ ना कुछ वीडियो आ रहा है। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। ये मेरा ढीला हो गया, इसको मैंने शोरूम जाके बदलवाना है, टाइट करवाना है मतलब। तो चलो हम टेस्ट ड्राइव लेके आते हैं। और ये जो स्क्रीन का जो नॉइस है वो आपको ब्रेकर में ज़्यादा देखने को पड़ेगा, पर आप मेरी गाड़ी में देख सकते हैं कोई भी नॉइस नहीं आ रहा है। मैं इसको थोड़े बहुत गड्ढे से भी ले जाऊंगा, बस आपको एयर का नॉइस आएगा, बाकी और कोई भी नॉइस नहीं आएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं ब्रेकर है, जैसा कि आपने देखा कोई भी नॉइस नहीं आ रहा है। इसका मैं आपको वीडियो भी डाल दूंगा लास्ट में और दिखाऊंगा कि ये नॉइस मेरा कैसे बंद हुआ। और बट जो मोटर का नॉइस है वो तो आ रहा है, उसके बारे में भी हम बात करेंगे। वो भी नॉइस आपको मैं पूरा सुनाऊंगा। हम स्क्रीन के ब्राइटनेस को थोड़ा सा बढ़ा देते हैं, ब्राइटनेस थोड़ा सा कम है। फिर हम देखेंगे इसके मोटर में कैसा नॉइस आता है। अगर आप इसको 20 से 40 की स्पीड में, 30 की स्पीड में चलाओगे तो आपको एक एब्नॉर्मल आवाज़ आएगा। आप यहाँ पे सुन सकते हैं, ये जो आपको अजीब सी साउंड आ रही है, यही है इसका मोटर और बेल्ट नॉइस। सॉरी, मोटर नॉइस नहीं है, ये है इसका बेल्ट नॉइस। इसका क्या सॉल्यूशन है उसके बारे में भी हम बात करेंगे। आपको जितनी भी नॉइस सुनाई दे रही है, हो सकता है ये आपके गाड़ी में भी हो। मैं इसको स्पीड करके भी दिखा देता हूँ आपको। ये नॉइस आपका आता है और कभी कभी ये नहीं आता है। जैसा कि आप देख रहे हैं ये नॉइस आता ही है और कुछ कुछ टाइम में ये समथिंग बताना बंद हो जाता है। बट इसका जो सॉल्यूशन है, अब आपको अच्छे समझ आ गए होंगे मैं किस नॉइस की बात करता हूँ। अगर आप लोग को भी ये नॉइस आ रहा है तो नीचे कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना। तो ये नॉइस आपका 2000 किलोमीटर तक का आएगा ही आएगा। मेरा 500 किलोमीटर हो गया, मेरा नॉइस पहले से कम हो गया है। तो आप लोग चिंता मत कीजिएगा, 2000 किलोमीटर के बाद ये आना बंद हो जाएगा। क्योंकि शोरूम में मैं जितना भी विजिट किया हूँ, अगर जिनकी गाड़ी 2000 या 3000 चल चुकी है, उनका ये नॉइस आना बंद हो गया। तो मैं भी पहले परेशान था, अब इसका कोई भी वो इलाज नहीं है। अभी ये नया मोटर है और नया इसका जो बेल्ट है वो थोड़ा थोड़ा घिसेगा, उस वजह से इसका नॉइस बाद में कम होगा। बाकी आपको घबराने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, ये आते ही रहेगा। आप डरिए मत, आप इसको जैसे स्पीड में चलाना वैसे ही चलाइए या स्लो चलाना वैसे चलाइए। इसके कारण से मैं पहले क्या करता था, पहले इसको एकदम स्लो चलाता था कि नॉइस से कुछ दिक्कत नहीं होगा। ऐसा नहीं, जितना आप तेज़ चलाओगे, जितना मोटर और बेल्ट इसका फ्री होगा, उतना जल्दी ये होगा। तो आप आराम से चलाइए अपनी गाड़ी को। चलते हैं घर और आपको बताएंगे कि इसका जो हमारे स्क्रीन नॉइस है, जो कॉइन वाली आवाज़ आती है या मेटल एक दूसरे से टकरा रहे हैं, हल्की सी आती है, उसका सॉल्यूशन क्या है। तो उसके लिए मैंने अपनी गाड़ी को लेके गया सर्विस सेंटर। अगर आपके एरिया में सर्विस सेंटर नहीं है तो आप यहाँ पे सिंपल सा कस्टमर केयर को कॉल कीजिए, अब उनका मैकेनिक आ जाएगा। और अगर सर्विस सेंटर तो आप वहाँ पे जाइए और आपकी गाड़ी का कुछ ऐसा हाल होगा। और ये जो आप प्लास्टिक का लॉक देख रहे हैं, मैं जूम कर दी, यहाँ पे जो प्लास्टिक का लॉक है, इसी को उसने 15 से 16 लॉक हर वायर में बांधा था और उसको अटैच कर दिया था। उसके बाद से अगर मैं नॉइस की बात करूँ तो 0.11% नॉइस आ भी रहा होगा। अगर आप एकदम ध्यान से सुनेंगे, पूरा नॉइस चले गया। पहले तो मैं इरिटेट हो जाता था, मतलब लगता था कि ब्रेकर आई मत, और ब्रेकर में बहुत ज़्यादा ही नॉइस आता था। तो उसके बाद से मेरा पूरा नॉइस ठीक हो गया
किया। और अगर उसके बाद भी वो बेल्ट के बाद उसने क्या किया, हुक के बाद उसने थोड़ा थोड़ा रबर का जो पीस है अपना, जो फोम बोल लो या रबर बोल लो, उसको लगा के पूरा नट टाइट कर दिया, जिसकी वजह से अब मेरे स्क्रीन से एक भी आवाज़ नहीं आ रहा और मेरा स्क्रीन पूरा टाइट हो गया है। तो सबसे बेस्ट सॉल्यूशन है इसके स्क्रीन का। और अगर आप में नॉइस ज़्यादा ही आ रहा है तो आप लोग इसमें फोमिंग और रबर दोनों लगवा दीजिएगा। और लॉकर भी जो प्लास्टिक का मैंने बताया छोटा सा, वो खुद लगा देगा विदाउट एनी कॉस्ट, फ्री में सब कुछ प्रोवाइड हो जाएगा। तो आप लोग ज़रूर जाइए, विजिट कीजिए। और इसके स्क्रीन हैंगिंग का इशू है, उसके लिए मैंने अपॉइंटमेंट लिया है, वो मैं कल आपको वीडियो दिखा दूंगा कि क्या क्या प्रोसेस है। आपकी भी स्क्रीन अगर हैंग हो रहा है, चलते चलते स्क्रीन रुक जा रहा है, मतलब गाड़ी चल रही है और स्क्रीन रुका हुआ दिखा रहा है, सबका वीडियो मैं कल ले आऊँगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाए मेरे वीडियो का। और वीडियो को लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। मिलते हैं आपको फिर किसी वीडियो के साथ। और कोई भी डाउट अगर आपका क्वेश्चन रहता है तो नीचे आप कमेंट जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपके प्रॉब्लम को मैं सॉल्यूशन बना के दे दूंगा अगर मेरे से हुआ तो। चैनल को सब्सक्राइब कर देना, नीचे कमेंट है तो कमेंट कर देना। मिलते हैं आपको फिर किसी वीडियो के साथ। थैंक्स फॉर वॉचिंग।